हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों जैसा कि आप जानते हो कि मैंने काफ़ी सारी चीज़ों के ऑलरेडी रिव्यूज़ दे रखे हैं और आज भी हम रिव्यू करने वाले हैं। तो आज हम करने वाले हैं नॉइज़ एयरबड्स मिनी का रिव्यू, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल ना ये ईयरबड्स लगाने का बहुत शौक है, ट्रेंड चल रहा है, मतलब लोगों को शौक भी है और वाकई में वैसे देखा जाए तो अच्छा भी रहता है कि वायर वगैरह इधर उधर नहीं फैलती है और फंसने का झाड़ नहीं रहता है, गिरने का झाड़ नहीं रहता। बट इसमें थोड़ा सा रिस्क रहता है कि अगर निकल गए बाई चांस ईयरबड तो हो सकता है कहीं खो जाए या गिर जाए। बट बहुत ज़्यादा आजकल ट्रेंड में है कि हर किसी को दिखाना है भाई हमने ईयरबड लगा रखे हैं एंड ऑल। तो मैंने भी सोचा कि ना हम भी परचेज़ करें और जब हम कोई चीज़ लेते हैं तो अच्छी ली जाए तो ज़्यादा बेटर है। सस्ती चीज़ें ले करके या फिर कभी कभी होता है कि नॉन ब्रांड चीज़ें ले करके हम बहुत घाटे का सौदा कर लेते हैं, भले उसको वो चले ना चले, हमारा बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो मैंने नॉइस के ईयरबड मंगवाए हैं। प्राइस मैं इसका बताऊंगी, पहले मैं आपको इसकी क्वालिटी बताती हूँ कि ये 14.2 mm साउंड ड्राइवर है इसमें, ठीक है। हाइपर सिंक है, फुल टच कंट्रोल है एंड 1 की रीसेट है, ठीक है। तो ठीक है, मैंने आपको ओपन करके भी दिखाया। इसकी पैकिंग बहुत अच्छी थी, डिलीवरी बहुत अच्छी थी। हम हमेशा जब भी कोई प्रोडक्ट आता है तो हम प्रोडक्ट का तो रिव्यू कर देते हैं, बट हम हमेशा ये बोलना भूल जाते हैं या ये बताना भूल जाते हैं कि जो डिलीवरी करते हैं वो कितनी एफर्ट करते हैं। और डिलीवरी वाकई में जो भी आते हैं हमारे यहाँ देने के लिए बहुत अच्छे से डील करते हैं, बहुत अच्छे बिहेव करते हैं। ऑन टाइम डिलीवर होता है प्रोडक्ट, अमेज़ोन हो या फ्लिपकार्ट, वन टू। और बहुत रेयर होता है ऐसा कि बाई चांस की बात है कि वो लेट हो जाता है, अदरवाइज टाइम से भी पहले आ ही जाता है। और डिलीवरी बॉय का जो बिहेवियर होता है और उनका प्रोडक्ट को डिलीवर तक करने का जो प्रोसेस होता है वो बहुत पोलाइट होता है। तो आई एम वेरी इम्प्रेस विद दैट। अच्छा, उसके अलावा हम अगर बात करें प्रोडक्ट की तो प्रोडक्ट ऑसम है। ओपन होने पर इसमें ये देखिए लाइट जलती है, ओपन हुआ है तो ये लाइट जलती है, ठीक है। और ये बहुत सॉफ्ट है। सेकेंड थिंग कि इसके साथ मुझे एक चार्जिंग केबल मिला है और इसे आप किसी भी फ़ोन के चार्जिंग पे लगा सकते हैं, क्योंकि आजकल हर किसी के पास वायर वाले जो डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, मतलब हट जाते हैं, लग जाते हैं, उस टाइप से चार्जर होते हैं, तो जिनकी वायर निकल जाती है तो आप ये लगा सकते हैं। और अगर आपके पास मे भी शायद ये सी पोर्ट है, तो सी पोर्ट है तो अगर आपके पास वो है तो ज़्यादा बेस्ट है, आपको इसको यूज़ करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसी से ही आपका काम हो जाएगा। तो रही बात इसकी वॉइस की, तो वॉइस मुझे नहीं पता कैसी है, हम ट्राई ज़रूर करेंगे और देखेंगे। वैसे ये लगा करके देखती हूँ मैं। अच्छा, ये इसमें जो है ना, कितने छोटे हैं, कितने प्यारे हैं, ये हम इससे रिमूव कर देते हैं। दैट इज़ सो ब्यूटीफुल। ये देखिए इसमें एक टच का ये साइन दे रखा है, आपको दिख रहा है, ये साइन दे रखा है, यहाँ पे ये साइन दे रखा है, टच का है। ये टच जो है दोनों ईयरबड में है और एक साइड से आप वॉल्यूम कम कर सकते हैं, एक साइड से आप बढ़ा सकते हैं,
टच है, आपको गाना चेंज करना है या गाने को पॉज करना है तो 1 टाइम टच कर सकते हैं आप। और मैं आपको बताऊं कि इसमें 1 साल की गारंटी मिल रही है आपको। दूसरी चीज़ कि इसमें एक रीसेट जो बटन है, इनके साथ के जो ईयरबड हैं वो पेयर नहीं होते हैं बाय चांस, तो आप उसको 6 सेकंड तक दबा के रखिए और उसके बाद ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएंगे। कभी कभी चार्जिंग नहीं होने पर भी ईयरबड जो हैं वो पेयर नहीं हो पाते हैं और कनेक्ट नहीं होते। बहुत ही अच्छी वॉइस है इसकी, बहुत अच्छा बेस है और इस टाइम पर मैं आपसे इसी से कनेक्ट होकर बात कर रही हूँ तो मुझे नहीं पता, मैं खुद जब सुनूंगी तब मुझे पता चलेगा कि आवाज़ कितनी मतलब क्लियर आ रही है। बट सीरियसली यार, जब मैंने गाना सुना, और गाना कौन सा सुना जरा मुझे बताओ तो कमेंट करके, मैंने लिपसिंग करी है उसकी, तो गाना इतना धांसू लग रहा था सुनने में, मतलब उसका बेस जो था और कानों में सुनने में मतलब इरिटेटिंग नहीं लग रहा था। जैसे कुछ होते हैं जो इरिटेट वॉइस क्रिएट करते हैं ना कि मन है गाना तेज़ सुनने का, तो बट सीरियसली बताऊं, अगर वाकई में अगर आप सोच रहे हो ना एयरबड्स खरीदने के लिए तो प्लीज़ नॉइस का ही लीजिए, यही लीजिए। इसका प्राइस अभी तक मैंने आपको क्लियर नहीं किया था, तो इसका प्राइस है 1499। तो आप अच्छी चीज़ लीजिए, एक बार डालना होता है पैसा, बार बार नहीं डालना होता, तो अच्छा इन्वेस्टमेंट कीजिए अगर करना है तो, ताकि वो लगे आपको कि वो यूज़फुल है। एक बार को शायद लगेगा आपको ये लिटिल बिट कॉस्टली आपको लगेगा शायद, बट एक बार यूज़ करने के बाद आपको रियलाइज़ होगा कि नहीं, पैसा वसूल चीज़ है। तो गाइस, कैसा लगा आपको आज का मेरा ये रिव्यू और मेरा ये प्रोडक्ट छोटा सा, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और मेरा वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि और बहुत सारे ऐसे रिव्यूज़ मैं आप लोग के लिए लेकर आने वाली हूँ जो आपके लिए भी हेल्पफुल होंगे और मेरे लिए तो ऑब्वियस सी बातें होते ही हैं। तो मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सी यू सून।